होगी। मेरे को इस क्वालिटी में खेलना है। क्या कर दिया आपके सर पे? ये घोंसला बना रही है। घोंसला बना रही है। हाँ, और आप क्या कर रहे हो? भाई का गेम देख रही हूँ। अच्छा भाई साहब, ये तो पूरा तेरा सर नोच लेगी तू। तेरे से बाल निकाल देगी ये लगी हुई है पूरी पर रात। फिर ये गंजी भी तो हो जाएगी। हाँ, पर पैर डाडा से डाडा जब ये सारे बाल निकाल लेगी तब ये फेदर डस्टर बजी बन जाएगी। अपने नहीं निकालेगी, तेरे बाल निकालेगी बेटा। पैसे सारे बाल ऊपर उठा दिए नोच नोच। रोजी आप ये क्या कर रहे हो बेटा? है रोजी? रोजी रोजी तू कर क्या रही है बेटा? रोजी भाई साहब कितनी बिजी हो रही है ये कह रही है मैं आज ही सारा घोंसला आज ही बनाऊंगी। शाम तक मुझे रेडी करना है, मैं बहुत बिजी हूँ। ओ तेरी तो